हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी स्टाइलिश साबुत मसर। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट आपको लगेगी। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल VS कुकिंग खजाना पे सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए चाहिए मुझे 1 कटोरी साबुत मसर जो मैंने पहले ही भिगो के रखी हुई थी, और 1 कटोरी हरा प्याज, 1 कटोरी लाल टमाटर, 3 से 4 हरी मिर्च, आधी कटोरी अदरक, 10-12 लहसुन कटा हुआ, थोड़ी सी हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार लाल मिर्च, 1 चम्मच काली मिर्च, 3 बड़ी इलायची और दालचीनी, तलने के लिए तेल और गार्निश के लिए हरा धनिया। फ्रेंड्स, ये मैंने साबुत मसर पहले से भिगो के रखी हुई थी। अब इसको मैं मिक्सी में पीस लूँगी। इसको हमने ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, इसका पेस्ट हमने थोड़ा दानेदार ही रखना है। इसके बाद मैं गर्म कढ़ाई में तेल डालूंगी और इसके बीच में दालचीनी, बड़ी इलायची और काली मिर्च ऐड कर दूंगी। जब ये थोड़ी चटकने लग जाए तो इसमें मैं लहसुन और प्याज का मैंने मिक्सी में पेस्ट बनाया था वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी, और सुनहरा होने तक मैं इसको कड़छी से हिलाती रहूंगी। जब ये मसाला पूरा लाल हो जाए तो इसमें मैं टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट मिला दूंगी। ये मैंने मिक्सी में पहले से ही ग्राइंड कर लिया था। इसी के साथ मैं इसमें हल्दी, स्वाद अनुसार नमक और स्वाद अनुसार लाल मिर्च ऐड करूंगी। फ्रेंड्स, हम नमक और मिर्च कम यूज करते हैं, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, और लगातार इसको मैं कड़छी से हिलाती रहूंगी। अब ये मेरा मसाला अच्छी तरह से तैयार हो चुका है, क्योंकि ये अब तेल छोड़ने लग गया है। अब जो मैंने मिक्सी में अपनी साबुत मसर का पेस्ट बनाया था उसको मैं इसमें डाल दूंगी। फ्रेंड्स, मैंने कुछ ज़्यादा मसाला तैयार किया था, पर आप 1 कटोरी के हिसाब से ही इसमें डालना, और लगातार मैं इसको कड़छी से चलाती रहूँगी। अब इसमें मैं थोड़ा सा 1 से 1.5 गिलास पानी ऐड करूंगी और लगातार कड़छी के साथ चलाती रहूंगी, ताकि इसका पेस्ट नीचे कढ़ाई में ना लगे। अब इसे मैं ढक्कन से ढक दूंगी। तकरीबन 10 मिनट के लिए इसको मैंने ढका था। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर कितना ही अच्छा लग गया है। ये बनके अब हमारा तैयार है। इसे कड़छी से अच्छी तरह आप हिलाइए, मिक्स कीजिए और गैस ऑफ कर दीजिए। तकरीबन 5 से 10 मिनट के अंदर आपका ये बन जाएगा। अब इसे गरम गरम मैं 1 कटोरी में डालूंगी, और इसमें मैं हरा धनिया और कटे प्याज से इसे गार्निश करूंगी। इसे आप चपाती या ब्रेड के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में आपको बहुत ही पसंद आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट पे आप ज़रूर बताइएगा। आप मेरी रेसिपी को शेयर भी कीजिए और लाइक भी कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।